अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज आप देख ही लें, पहले यहाँ स्नो काफ़ी पड़ी हुई है आज। एंड हम बच्चों को बाहर लेकर आए हैं टू प्ले इन द स्नो। बिलाल इज बिजी क्लियरिंग अप द स्नो। हाय बिलाल। स्नो ने अच्छी आज मत मारी हुई है, बहुत ज़्यादा स्नो पड़ी है और ठंड भी आज काफ़ी, लाइक -7 अभी अंदर मैंने चेक किया था तो टेम्परेचर शो कर रहा है अप टू -7। तो विंड भी है और अभी पड़ भी रही है। इट डिडंट स्टॉप येट। ये ना कुछ लास्ट वीक से स्टार्ट हुई है बस स्नो यहाँ पे। अभी तो लकीली लेट हुई है, बट वो ऐसे जैसे लास्ट मंथ की भी ना कमी पूरी हो रही है इस मंथ में। तो काफ़ी ज़्यादा ठंड है और काफ़ी जो है वो डीप है स्नो। So is very happy. So is happy? Snowman बनाओ, snowman. Let's build a snowman, guys. बच्चों को बाहर लेकर आए हैं बिकॉज यहाँ रहना है तो फिर इसको भी इंजॉय करना चाहिए। Oh, looks like Zoya has found something in the snow, which is actually a piece of ice. या बिकॉज ठंड की वजह से ना स्नो फ्रीज हो गई है, जम गई है, तो वो इट्स वेरी हार्ड। यूजली समटाइम जो पड़ती है वो बहुत फ्लफी सी होती है एंड इट्स वेरी इजी टू स्टेप इन। बट ये वाली जो है ना आज काफ़ी ज़्यादा जो है वो हार्ड हो गई है। सी इट्स लाइक हार्ड टू ब्रेक इन एंड स्टेप इन। Adnan is planning to completely dive in and ruin his snowsuit, which is okay. They go out in school anyways and play outside, so घर में ही सुस्ती हो जाती है। So what are you making? Are you making a snowman? Yeah. Oh, It's ice. it's ice all over. Gloves, Bilal. It's very freezing. Like थोड़ी देर के लिए भी हाथ कवर ना हो तो ऐसे जैसे उतरने वाले हो जाते हैं ठंड से। बुरा हाल हो जाता है। ठंड है ही बहुत ज़्यादा आज। अभी भी हम लोग रेडी होकर डिबेट कर रहे थे खड़े डोर पे कि हम जाएं या ना जाए। इतनी ठंड लग रही है देखने में ही अंदर से बदन के दूर। सो एक्साइटेड टू कम आउट कि नहीं भाई हमने जाना ही जाना है आज। So like, okay, let's go. He wants to go on the swing. Go on. Maybe take off the snow, yeah. But it's kind of like frozen. बच्चे कह रहे हैं हमने swing लेना है इस मौसम में भी। There, stop. No. Seriously? Is it fun, Adnani? Zara, you want to go on the swing? No. Nope? Alright. Let's swing you more. Since you seem to enjoy the swing in this snowy weather. बिलाल बस करो, सारी आज ही कर लेनी है। ये तो अभी और पढ़ती रहनी है, अभी और पढ़ी जानी है। बस जो है वो पाथवे क्लियर कर लो आगे से बस। ओह नो, आई फील बैड बिकॉज वो ऑलरेडी हार्ड भी हो गई है तो शवल करनी भी मुश्किल हो गई है। दिस इज कैनेडा एंड कैनेडाज स्नोई लाइफ। ओके जी, अब हम निकल आए हैं बाहर जाने के लिए। हम अम्मी की तरफ जा रहे हैं बच्चों को लेके, क्यों बिकॉज़ मेरे पेरेंट्स जो हैं वो नेक्स्ट वीक पाकिस्तान जा रहे हैं, तो हम मिलने के लिए उनके घर जा रहे हैं आज। बच्चों को स्पेशली, क्योंकि बच्चे फिर उदास हो जाते हैं
आपके ग्रैंड पेरेंट्स आ रहे हैं। तो अभी आज ठंड काफ़ी ज़्यादा है, अराउंड -9-10 है। और ये देखें अभी भी स्नो इतनी सारी पड़ी हुई है कि अभी इसके ख़त्म होने का कोई इम्कान नहीं है। सून इट विल बी अ व्हाइल, फ्यू मंथ्स तो ऐसे ही रहने वाले हैं ये। अराउंड लाइक मार्च तक तो डेफिनेटली जाएगी, उसके बाद इंशाल्लाह फिर क्लियर होना शुरू होगी। ओके जी, अब हम आए हैं यहाँ हार्टलैंड में टू गो टू सफोरा। अम्मी के लिए कुछ चीज़ें पिक करनी थी यहाँ से, तो आई एम मेकिंग अ क्विक स्टॉप। लेट्स गो एंड check out what we can get today. Okay ji, we're here and I have Zoya with me and Adnan is with Bilal in the car. So अब हम hunt पे हैं few things के लिए. It's all skincare. So keep coming. Okay जी, यहाँ से we have bought what we needed. Thank you. Now we will head to their house. Thank you. Let's go. Okay जी, मामा ने बनाई है बिरयानी। No, it's daddy made it, right? हाँ, डैडी ने बनाई। Daddy, हमारे जो अब्बू जी हैं वो मास्टर शेफ हैं, so he made biryani for us. बहुत माशाल्लाह टेस्ट से बनाई है। Jazakallah. And mama made dahi bade. Jazakallah. Food looks yummy. Hi Bilal. Okay ji, now we're just having tea. Chai time chal raha hai with boiled eggs, considering the cold weather. And आपसे अब लेंगे इजाज़त। आई होप आपको आज का व्लॉग पसंद आएगा एंड इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।